हेलो गाइस, वेलकम बैक टू यूट्यूब चैनल। आज की थोड़ी वीडियो में हम लोग खेलने वाले हैं फर्स्ट टाइम बिल्ड बैटल, वो भी अपने भाई के साथ -1228। तो भाई कैसे हो, पहले बता दो सबको। भाई बिल्कुल मस्त हूँ। और आज हम लोग बिल्ड बैटल करेंगे। भाई कुत्ते को मतलब उसको क्यों मार रहे हो? अरे भाई मैं घर में चालू कर रहा हूँ, तुम जा अपना घर बना। चल वो मैं तो जा रहा है, तू कैसे बना सकते थे? बना दो अपना घर में, जा तू बना। भाई चलो इंडिया पहले तो हम लोग बनाएंगे एक घर छोटा सा। चलो बनाओ, अब जाओ अपना घर बनाओ। मैं तो बना रहा हूँ। मैं तो मिनी हाउस छोटे से बनाऊंगा। मिनी हाउस नहीं बनाना, बिग हाउस। बिग हाउस, चल ठीक बना रहा हूँ। क्वार्ट्स कर लेता हूँ, स्मूथ क्वार्ट्स, पिलर क्वार्ट्स, ग्लासेस। अरे तुम क्या देख रहे हो भाई? मैं काम कर और मैं इधर आ जाता हूँ। और भाई अगर आप लोगों ने मेरी हार्डकोर वाली वीडियो नहीं देखी है, जिसमें मैं बताता हूँ कि हार्डकोर को डाउनलोड कैसे करना है, पॉकेट एडिशन में जाके वो भी देखो पहले। तो मैं अपना घर बनाना तो पहले चालू कर देता हूँ। यहाँ से क्या करते हैं, ये तो है कहाँ बना रहा है। तो पहले मैं ये सारी कवर करता हूँ ऐसे, और तुम मिलता हूँ 2 मिनट में। तो गाइस मैंने ये कवर तो कर दिया। अब इसको ऐसे लेके जाता हूँ टाइप, और कुछ करके मस्त बनाते हैं इससे। और यहाँ पे हम बंद किया, यहाँ पे इसको भी ऐसे कर लेते हैं। बस ये देखना है भाई, मेरे को इसकी लक्षण तू देखियो मत भाई मेरे घर को। अरे भाई बड़ा हाउस बनाऊंगा अभी, तो देखो। तो गाइस मेरा वहाँ पे वीडियो कट हो चुका था, तो मैं दोबारा यहाँ से आ गया हूँ। तो पहले मैं अपने घर को मस्त मारता हूँ। इसका कर देखता हूँ ये क्या कर रहा है। नहीं, इसका मैं चीटिंग लेने दूंगा भाई। अरे भाई तू मत देख, तेरा घर तो टट्टी है, मेरा मत कर। ये मैंने इसको लेयर बढ़ाई और मैं सारे कंप्लीट करूँगा। और हाँ, अपने चैनल पे अब से डेली आएंगे वीडियोस, बिकॉज मेरा सारा का सारा पेपर हो चुका है ख़त्म। अरे भाई सो गाइस दोबारा से मेरा वीडियो बंद हो चुका था। ये पता नहीं कैसी प्रॉब्लम में ऐड आ जा रहा है मेरे पे। तो इस प्रॉब्लम को ठीक करेंगे, तो आप इसको सॉल्यूशन है तो मुझे बता दो। सबसे पहले मैं जल्दी से अपने घर को कर लेता हूँ भाई, क्योंकि कॉम्पैक्ट ही करूँगा भाई। ये तोड़ो और जैसे ही लगाते हुए चलो। ये लगा, क्या हुआ भाई? कवर कर देना भाई मैंने कवर कर लिया सारा। अरे भाई 2-2 फ्लोर का बनाना नहीं है भाई 2 फ्लोर का नहीं बना रहा है, जितने फ्लोर का बना सकते देख रहा हूँ। तेरा घर बहुत छोटा है। क्या? तेरा घर बहुत छोटा है। भाई मेरा घर छोटा, भाई गाइस देख लो भाई, चीटिंग कर रहा है। मेरा घर छोटा, तुम लोग को दिख ही रहा है कितना बड़ा है भाई मेरा घर। वो तू देख ही रहा। रुक जा, अरे भाई दिन कर ले, रात हो रही है। मैं ऑपरेटर नहीं हूँ ना। चलो कोई बात नहीं, रात में अपन रात में घर बनाएंगे। यहाँ पे ग्लासेस लगा दूंगा। और जो इस घरों की डेकोरेशन की वीडियो आएगी नेक्स्ट एपिसोड में इस बिल्ड बैटल की, बहुत ज़रूर देखना। और नेक्स्ट एपिसोड इसी का आएगा, बिल्ड बैटल अपना नॉर्मल वाले। और यहाँ नीचे हम लोग आएंगे लक्कड़। तो हम ये वाले नहीं, मैं सोच रहा हूँ ना नीचे भी हम कोई मस्त तरीके से कुछ करते हैं। नीचे क्या करूँगा, नीचे ग्लास ही लगा देता हूँ, और कोई कलरफुल ग्लास स्ट्रक्चर में जाते हैं। हम लगाएंगे यहाँ मैजेंटा ग्लास, ताकि थोड़ा मस्त लगे। भाई रात हो रही है भाई, सुबह कर ले भाई मैं नहीं कर, मेरे को आता ही नहीं। तो क्या गुंडा बनेगा रे तू? अबे तो अबे भाई तू ज्यादा देख रहा है, मुझे नहीं बता। और गाइस अगर मेरे चैनल पे आप सभी को मानस के साथ और वीडियो देखनी है, तो आप सब आ सकते हैं, देख सकते हैं। पहले मैं इसके फ़ोन से टाइम को दिन कर तू कर देता हूँ। अबे तू कर, मेरे को ऑपरेटर बना भाई। रुको गाइस, रुक जाना थोड़ी देर के लिए। हाँ जो करना कर। अब गाइस मैं करने वाला हूँ यहाँ पे जल्दी डे कर देता हूँ। हो गया भाई, चलो जल्दी जल्दी घर बना के
सारा हटा देते हैं और डेकोरेशन की वीडियो नेक्स्ट एपिसोड में आएगी भाई। डेकोरेशन अभी होगा नहीं भाई, नेक्स्ट एपिसोड में आएगी। नेक्स्ट एपिसोड हम लोग कल रिकॉर्ड करेंगे, आज नहीं। ठीक है। तो गाइस कल वीडियो देख लेना आप लोग, जहाँ अबे। कल डेकोरेशन का होगा। अभी कल ही तो यार वीडियो डालूंगा, आज तो बस रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। आज पूरे पर तो चैनल पे। और बस स्पाइडर की बच्ची भाग जाए यहाँ से, मार खाने वाले काम करिए भाई यहाँ से। चलो नहीं दे इसको लगा दिया मैंने। भाई क्या हो रहा है भाई, तूने घर बना लिया? भाई मेरा वॉल ऊपर की वॉल्स कंप्लीट हो गई है। मैं बता रहा हूँ ये घर नहीं बना रहा भाई, इतना टाइम लग रहा है इसको घर बनने में। ऐसे कर भाई भाई बिगू घर बनाना है, छोटा होगा नहीं तो भाई मैं कौन सा छोटा बना रहा हूँ इतना ये मोटा है कि छोटा है रे? भाई। सब एकदम मस्त अंदर से एकदम इसकी फीलिंग आ गई एकदम मस्त तरीके से, मस्त तरीके से। हर तरफ से लग चुका है। यहाँ से ब्लैक ग्लास। तो गाइस अभी मैं जा रहा तो हूँ। गाइस मेरा घर तो बनने ही वाला है, इसका देखेंगे अभी। अभी देखना नहीं है भाई, कुछ भी भाई नहीं भाई देख सकते हैं भाई, देख नहीं सकते। चलो भाई कोई बात नहीं। स्टेयर्स भी लगा देते हैं जल्दी से। स्टेयर लगाएंगे कंक्रीट वाली स्मूथ। वे भाई मर गई। गाइस अभी यहाँ यहाँ पे पर लगा लिफ्ट के लगा लगाना है हम लोग को। हम्म कुछ नहीं भाई लीव से डेकोरेशन कर रहा है। तो भाई क्या हुआ, किसी भी ब्लॉक से कर सकते हैं। हाँ तो क्या हो भाई, कर ना। कितना बना तो तेरा घर? तेरा घर कितना बना? अभी मेरा कंप्लीट ही होने वाला है। मेरा तो होने वाला बस कंप्लीट। बस थोड़ी सी स्टेयर्स लगे और डोर। और ये अपना घर कंप्लीट होने वाला है, तो यहाँ से इसकी एंट्रेंस हम रखेंगे। तो भाई किधर से इसकी एंट्रेंस रखूँ? मेरी एंट्रेंस भाई मेरी एंट्रेंस एकदम लग्जूरियस होने वाली है। अरे भाई थोड़ी बड़ी एंट्रेंस, और ये अपनी एंट्रेंस थोड़ी सी बड़ी हो चुकी है। लगा देते हैं भाई। बन गया? नहीं बना भाई, बन गया भाई, बन गया तेरा तो देखना ही है। नहीं भाई मैं ऐसे नॉर्मल रखूँगा, ज़्यादा लग्जूरियस नहीं बनाते। हम लोग यहाँ पे गेट लगा देते हैं बस। बढ़िया है तेरा भाई अभी मेरा तीन तो बाकी तीन क्या भाई? लीव्स 3 बॉल। तो जल्दी से इसका, मेरा घर कुछ बाहर जैसा लग रहा है, जल्दी से इसका घर बनने देते हैं और उसके बाद मैं तुम लोग से मिल रहा हूँ 2 मिनट पहले। मेरा घर देख लो भाई, हम लग्जूरियस लग रहा है ना, इसे इसका घर बनने देते हैं। तुम लोग से मिल रहा हूँ मैं 2 मिनट के अंदर अंदर। तो गाइस अपने मानस भाई का तुम घर देखो भाई। तो घर देखने के लिए रेडी हो? 3 2 1। नहीं अब पहले मेरा भाई ये क्या है भाई, तुम मुझे ये बताओ, ये घास फूस सब तूने बनाया क्या पहले ये क्या? भाई तेरा घर दिखा जाए तो अरे भाई ये तूने ये क्या टट्टी बनाया है? मेरा घर देख ले भाई। देखा जाए तो तेरा भाई ये स्टिंग क्या कर रही है? यहाँ स्टेयर्स लगाई है तूने? हाँ स्टेयर्स भाई, लगानी चाहिए, स्टेयर्स लगा। अरे वहाँ बोर्ड लगाऊंगा बे। और यहाँ पर वुड लगा रखा मैं, तू यहाँ पर वुड लगा। बे तेरा एकदम टट्टी सा घर है भाई। तेरा देख कितना गंदा है। चल डेकोरेशन वीडियो नेक्स्ट एपिसोड में आएगी। ये वाला राउंड तो वो मैं जीता। अरे भाई व्यूअर्स डिसाइड करेंगे। हाँ यार तो गाइस आप लोग बता दीजिएगा कि कौन जीता। हाँ आई होप वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। तो आज वीडियो पे लाइक कितना आना चाहिए? आज की वीडियो पे 50 लाइक। तो चलो खत्म करते हैं। बाय बाय।